पता है क्या कह रहा है? यहीं सोते रहोगे या घर भी जाओगे? चाहो तो मेरे साथ बाड़े में भी सो सकते हो। भूख लगी तो खिला भी दूंगा, पूछ लो इससे। ये बहुत छोटा था जब आया था, समझ लो तुम्हारे कंधे के बराबर था। और आज देखो, तुम खड़े होकर भी इसके कंधे से छोटे हो। मैंने ही पाला पोसा है, खिला पिला कर इतना बड़ा किया है इसे। है ना कुट्टी, मेरे प्यारा कुट्टी, तुम प्यारे हो ना? बाबा, आप कुट्टी को लेकर जाइए, काफी देर हो गई है। ये भूखा होगा।